और ये हमारे कज़न बछड़ी खोलने की कोशिश कर रहे हैं। आज फार्म पे आए हुए। डरना नहीं है, डायरेक्ट जाना है। ओए होए होए होए, बछड़ी खोलनी है, ये आज का टास्क है इसका। ये हमारी जूलिया को खोलना है ऐसे डर के जाएगा तो खुल गई। गुज्जा, ये देख, डरा तू डरा। अबे यार, ये आज का टास्क मुश्किल हो गया हमारे कज़न के लिए, बछड़ी खोलने का। हाँ भाई, कौन खोल रहा है? कपड़े गंदे हो जाएंगे, मैं खुल जाओ। डरते हो तुम लोग साले। ये हमारे दूसरे कज़न एक्सपर्ट अभी खोल के दिखाई है मैंने इन्हें, जबकि ये कुछ करिएंगे लड़का। ये भाई, ये लड़का करिए, पकड़वा देना नस्बे, इसको खोल के आप नहीं घुमाना। एक्सपर्ट भाई हमने कुरैशी भाई बुलाए स्पेशल नॉर्थ कराची से, एक्सपर्ट इन जानवर। अयान हटो साइड में, अयान साइड में। गंदा कर देगी और कुछ नहीं, सीधी चलेगी, सीधी। ओहो माशाल्लाह, से डरेगा तो मारेगी बछड़ी, ये बात याद रखियो। जूलिया वो रिवो में नहीं घुसा दियो। अनस भाई, एक बड़ी बछड़ी को भी खोल के राउंड लगवा दो ना आप अगर। ओहो माशाल्लाह माशाल्लाह, डर लग रहा है, इसकी शक्ल बता रही है। ये तो मुझे अभी बोल पैसे ले लूं। हाँ हाँ भाई, क्या मांग रहे हो? कितने में ले ली? माशाल्लाह। अब बांधना है इसको, टास्क है तेरा, जा। अबे क्या, नहीं नहीं यार, कैसे शौक करेगा। और ये रस्सी छोड़ देगा अगर थोड़ी देर और रही तो। उसके बाद जरा नुकड़ा खोल लेना। और ये ब्राह्मण बछड़ी माशाल्लाह बहुत अच्छी हो रही है, वजन में, कदवत, काट में अच्छा कर रही है। ये हमारी न्यू एंट्री है मूना। कौन सा वाइट वाला खोलना है? नुकरा कोने वाला, ओ आखिरी ये सामने जो खड़ा हुआ है नुकरा। बड़ा। हाँ बड़ा, ये मूना है, ये न्यू एंट्री है। ये लैला न्यू एंट्री है। ये लीजा है। ये तीनों न्यू एंट्री हैं, और एक जो भी जूलिया आपने इससे पहले देखी। ये देखें माशाल्लाह, बच्चा ये खीरा अगले साल का, नस्ल में बहुत अच्छा है। ये किसी भाई को चाहिए लेने के लिए रब्ता करें। ये कोडू है, ये भी अगले साल का है, खीरा है कच्चा। ये देखें बच्चा, ये हैदराबादी। और वो नुकरा खुल गया, मैं वो दिखाता हूँ। ये बछड़ी कदवत निकाल लिया, बहुत अच्छी हो रही है। ये बच्ची ये भी दिखाता हूँ आपको, पहले नुकरे की तरफ जाता हूँ। इसकी सींगों का जख्म माशाल्लाह बेहतर हो गया। ये भाई नुकरा हमारा माशाल्लाह। सर थोड़ा मुंह पर करना इसका, और ऊपर मुंह पर कर, तुम थोड़ा करी। माशाल्लाह सारे फोटोग्राफी कर रहे हैं इसकी। ये देखो ना, ये तो और ये भी घी भी चल रहा है, खुलेगा अभी और अगले 4 महीने 8 महीने में बदला हुआ होगा इसका नक्शा। माशाल्लाह बहुत अच्छा हो रहा है। हाँ भागो, ले। ये बच्ची तो अलग ही है भाई, जिसको नस्ल की पहचान है ना, उसको इस बछड़ी का आइडिया होगा। माशाल्लाह ब्राह्मण, क्या चीज़ आ रही है यार। अच्छा थोड़ा सा आगे की तरफ खड़ा होइए ताकि इसकी हाइट का अंदाजा। क्या हाइट है तेरी? इसके बराबर की है। ये बच्चा मेल में बहुत बड़ा बच्चा है, वीडियो में अंदाजा नहीं हो रहा, बहुत बड़ा बच्चा है। और अभी ये घी चल रहा है, अभी ये सुकड़े में, जानवर सुकड़ता है सर्दियों में। अभी ये गर्मियों में मार्च में खुलेंगे ना इंशाल्लाह, फिर रिजल्ट आएगा। शे माशाल्लाह। अगर तू उसके सींग बना देना, ऐसा प्यारा बच्चा है, तू उसकी नाप जान, तू देख तो क्या चीज है। तू उसकी पेट की चौड़ाई देख, नुकड़े में भी ये वाली चीज नहीं है। हाँ तो मेल में है ना भाई, ये इसलिए बड़ा है।
और ये बच्ची खुली है भाई माशाल्लाह। ये बहुत प्यारी ब्यूटी है भाई, नस्ल है ये, या ब्रीडिंग हो। ये भाग जाएगी। अयान साइड में रहो, वे अयान को साथ रखना। हाँ उस्ताद यहाँ रोक। कहाँ बोलो? देख के उस्ताद मेरी गाड़ी खड़ी हुई है। नहीं करेगी बिल्कुल भाई। अंदर जगह पे जाएगी वो अपनी। हम मारी है उसने बाइक पे से। और ये भाग गई है। पकड़ लिया और उस्ताद बांध दो इसको, ये भाग जाती है। इसका साइज इतना बड़ा है काबू नहीं आती। पानी पी रही है, पकड़ लिया। और ये बच्चा माशाल्लाह बहुत अच्छा हो रहा है। ये तो खैर है ही अच्छा शुरू से, बस इसकी सींगें बनवाई थी तो इसने अपना वज़न तोड़ दिया था। अब माशाल्लाह वापसी रिकवरी की तरफ है, तो अच्छा चल रहा है। ये वाइट लाइन माशाल्लाह, क्या कुब आ रहा है बच्चे का यार माशाल्लाह, सीधा। अनस भाई कड़कता चलाने में खोलता कभी नहीं था। अच्छा हो रहा है भाई। ठहलाते लाते अनस ही ठहलाएगा, उसामा मैंने ठहलाया नहीं जाना तो ये 40 नहीं आ रहा है। हाँ ये नस्ल लेकर हाँ लेके चले। हाँ ये बनी हुई है ना, ये स्लोप है ना इसका, अभी इसको खस्सी कराएंगे। और ये इस साल जो काटेगा बेवकूफ़ी है। ये 2 साल पालने वाला जानवर है, 2-3 साल। इसके जोड़ देखो, इसकी नाव देखो माशाल्लाह। घुमा ले उस्ताद, घुमा के मान दे ले आके। स्लोप जो है कमर पे हो माशाल्लाह। बहुत अच्छा है नस्ल में। अच्छा है माशाल्लाह।